अगर आपको गर्मी में ज्यादा प्यास लगती है, गला बार बार खराब होता है, सूखी खांसी नहीं जाती या जिस्म में जलन रहती है, तो आज की ये वीडियो आपके लिए रमज़ान का तोहफा है। एक ऐसा शरबत जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से मशहूर है, जो गर्मी को ठंडा करता है, दिल को सुकून देता है और आवाज़ तक को साफ कर देता है। नाम है शरबत बनफ़शा। और अगर आपने इसको सही तरीके से यूज़ कर लिया तो डॉक्टर की ज़रूरत भी कम हो जाएगी। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त। आज हम बात करेंगे शरबत बनफ़शा के बारे में, जो यूनानी तिब, आयुर्वेद और देसी नुस्खों में एक बहुत बड़ी दवा माना जाता है। बनफ़शा का फूल ना सिर्फ खूबसूरत होता है, बल्कि अंदर से जिस्म को ठंडा, साफ और स्ट्रॉन्ग करता है। बनफ़शा क्या है? बनफ़शा एक फूल है जिसका रंग नीला और बैंगनी होता है। यूनानी तिब में इसको कहा जाता है मुबर्रिद, मुसफ़्फ़ी खून और मुलत्तिफ़, मतलब जिस्म की गर्मी कम करता है, खून को साफ करता है, गला और फेफड़ों को नरमी देता है। इसीलिए इससे शरबत बनाकर पिया जाता है। शरबत बनफ़शा के फ़ायदे। नंबर 1, गर्मी और हीट स्ट्रोक। अगर हाथ पांव जलते हों, सिर में गर्मी, ज़्यादा प्यास, शरबत बनफ़शा अंदर की आग बुझा देता है। नंबर 2, खांसी, गला और आवाज़। सूखी खांसी, गले में खराश, आवाज़ बैठ जाना, ये नेचुरल कफ सिरप जैसा काम करता है। सिंगर्स के लिए भी बेस्ट। नंबर 3, बुखार और वायरल फीवर, सीजनल बुखार। ये बुखार की गर्मी को कम करता है और रिकवरी फास्ट करता है। नंबर 4, खून साफ करने में, दाने, पिंपल्स, बॉडी हीट रैश। शरबत बनफ़शा ब्लड प्यूरिफायर है। नंबर 5, दिल और दिमाग को सुकून, घबराहट, टेंशन, नींद का इशू। इसको रात में लेने से नींद बेहतर होती है। शरबत बनफ़शा बनाने का तरीका। आवश्यक सामग्री: बनफ़शा के फूल सूखे हुए 1 चम्मच, पानी 1 ग्लास, मिश्री या शहद स्वादानुसार। विधि: बनफ़शा को रात में पानी में भिगो दें, सुबह छानकर पानी निकाल लें, मिश्री या शहद मिलाकर पी लें। आप मार्केट का रेडी शरबत बनफ़शा भी यूज़ कर सकते हैं, हमदर्द, रेक्स या बैद्यनाथ टाइप। खुराक और इस्तेमाल: बड़ों के लिए 2 चम्मच शरबत और ठंडा पानी, दिन में 1 से 2 बार। बच्चों के लिए 1 चम्मच शरबत और पानी। सावधानी: बहुत ज़्यादा ठंडी तबीयत वाले ना लें, हद से ज़्यादा मत पिएं। दोस्तों, शरबत बनफ़शा सिर्फ एक शरबत नहीं, ये अल्लाह की तरफ से एक नेचुरल रहमत है। अगर आप गर्मी से परेशान हो, खांसी से थक चुके हो या नेचुरल इलाज चाहते हो, तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपनी फैमिली के साथ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो। अल्लाह आपको सेहत और सुकून दे। आमीन।